आज हम बनाने जा रहे हैं चने की दाल की पूड़ी और आलू टमाटर की सब्ज़ी। ये खाने में बहुत टेस्टी भी है। इसे आप कभी भी बना सकते हैं। ये एकदम न्यू रेसिपी है। इसे बनाने के लिए चने की दाल को 4 से 6 घंटे के लिए भिगो लेंगे। फिर उसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र करेंगे। इसमें लहसुन और अदरक को भी कट करके डालेंगे। इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर देंगे। मैंने इसमें थोड़ी सी पालक को कट करके ऐड किया है। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे ग्राइंड कर लेंगे। अब ये दाल तैयार हो गई है। अब हम आटा तैयार करेंगे। आटे में लाल मिर्च डाली है, थोड़ी सी अजवाइन, जीरा, थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे। इसके बाद इसमें थोड़ी सी पालक कट करके ऐड की है। आप चाहें तो धनिया भी ऐड कर सकते हैं। नमक ऐड कर देंगे। जो दाल हमने ग्राइंड करके रखी है उसे इसमें डालेंगे। दाल अगर कम है तो आप पानी भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप दाल के साथ ही इसको अच्छे से मिक्स करें और थोड़ा सा टाइट डो तैयार करें। अब इसे मिला लेंगे। अच्छी तरह मिला के आटा तैयार कर लें। इसका आटा थोड़ा सा हार्ड ही रखें ताकि पूड़ी अच्छे से फूलें भी और टेस्टी भी बने। इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, फिर से इसे गूंद लेंगे। अभी आटा तैयार हो गया है। आलू उबाल के निकाल लिए हैं, इन्हें छील लेंगे। गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे। इसमें 2 से 3 चम्मच ऑयल ऐड करें। इसमें जीरा ऐड करेंगे, हींग ऐड कर देंगे, टमाटर डाल देंगे। टमाटर के साथ ही हरी मिर्च भी डाल दें। थोड़ा सा नमक और हल्दी डाल के इसे पका लेंगे। लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड करेंगे। अब इसे पकने देंगे। अब इसमें उबले हुए आलू फोड़ के डालेंगे। सारे आलू डालने के बाद इसे मिक्स कर लेंगे। इसे चलाते हुए 2 से 3 मिनट अच्छे से पका लें। उसके बाद इसमें पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने के बाद इसमें नमक ऐड करें। अब इसे पकने देंगे। अभी सब्जी पक रही है। अच्छे से खोलने के बाद इसे उतार लेंगे। अब पूड़ियाँ बना लेंगे। सबसे पहले आटे की लोई बनाएंगे। लोई आप छोटी बड़ी अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। सब्जी पक के तैयार हो गई। इसमें धनिया ऐड करेंगे। कढ़ाई को धुल के फिर से गैस पे चढ़ाएंगे। अब इसमें ऑयल ऐड कर देंगे। जब तक ऑयल गर्म हो रहा है पूड़ियाँ बेल लेंगे। पूड़ी बेलते हुए आप चाहें तो ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। पूड़ी बेल के तैयार कर लिए। अब इसे सेक लेंगे। जब आप इसे सेकें तो इसे लगातार चलाते रहें। थोड़ा सा ऑयल धीरे धीरे इसके ऊपर डालते रहें ताकि अच्छे से फूल जाए। इसी तरह फूली फूली सारी पूड़ियाँ बना के तैयार करेंगे। ये पूड़ियाँ बन गई है। इसे निकाल लेंगे। सारी पूड़ियाँ बनाने के बाद इसे सर्व कर सकते हैं।
ये पूड़ी खाने में बहुत ही क्रिस्पी और बहुत टेस्टी है क्योंकि इसमें दाल पड़ी हुई है। दाल का टेस्ट भी अच्छे से आ रहा है, एकदम डिफरेंट टेस्ट है इसका। इसे आप आलू टमाटर की सब्ज़ी के साथ सर्व करें या और भी किसी सब्ज़ी के साथ सर्व कर सकते हैं। आप इसे अचार के साथ या चाय के साथ भी खा सकते हैं।